अब हम बात करते हैं हार्ट साउंड्स के बारे में। सबसे पहला हार्ट साउंड होता है वो होता है S1 हार्ट साउंड, जो कि आता है ड्यू टू क्लोजर ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व्स। और एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व्स क्लोज क्यों करती है? ये क्लोज करती है ड्यू टू दी वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शंस अगेंस्ट द एट्रिया। जब वेंट्रिकल्स अगेंस्ट एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तब आपके एवी वाल्व्स क्लोज होते हैं, जिसके कारण S1 हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। जो S1 हार्ट साउंड होता है वो M1T1 होता है। M1T1 का मतलब क्या है कि आपके माइट्रल वाल्व और ट्राइकस्पिड वाल्व दोनों क्लोज करती है साइमल्टेनियसली, जिसके कारण कोई स्प्लिट आपको नहीं देखने को मिलेगा फर्स्ट हार्ट साउंड के अंदर। बेस्ट साइड क्या होती है S1 हार्ट साउंड को सुनने की? वो होती है माइट्रल एरिया, एपेक्स ऑफ द हार्ट, सेम ही होता है ये। ओके। या फिर आप अगर एक्जैक्टली प्रिसाइजली बताना चाहो तो फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस ऑफ लेफ्ट साइड, जस्ट मीडियल टू द मिड क्लेविकुलर लाइन। ठीक है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। फिर हम बात कर सकते हैं कि आपका S1 साउंड जो है ये सॉफ्ट हो सकता है कुछ पैथोलॉजीज में, कुछ पैथोलॉजीज में लाउड हो सकता है। तो पहले उन फैक्टर्स को डिसाइड करता है जो इंटेंसिटी को अफेक्ट करेंगे आपके S1 हार्ट साउंड। पहला फैक्टर होता है फोर्स ऑफ वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन। अगर फोर्स ऑफ वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन वीक होता है तो सॉफ्ट S1 होगा। अगर फोर्स ऑफ वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन स्ट्रांग होता है तो लाउड S1 सुनाई देगा। फोर्स ऑफ वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन वीक किस में होता है? लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर में, राइट वेंट्रिकुलर फेलियर में और वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट में। वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट में आपके लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड जो है वो लीक करता है राइट वेंट्रिकल के अंदर, जिसके कारण कम ब्लड होने के कारण इन लेफ्ट वेंट्रिकल बाय फ्रैंक स्टार्लिंग लॉ कम मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करती है, जिसके कारण जो फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन होता है लेफ्ट वेंट्रिकल का वो कम हो जाता है। तो सॉफ्ट S1 आपको सुनाई देगा इन तीनों कंडीशंस के अंदर, लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर, राइट वेंट्रिकुलर फेलियर, वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट। फिर हम बात करते हैं कि फोर्स ऑफ वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन स्ट्रांग क्यों होता है? स्ट्रांग होने के कारण लाउड S1 प्रोड्यूस होगा। अब अब बेसिकली वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन जो है वो ज्यादा कब होगा? ये तब ज्यादा होगा जब आपके लेफ्ट एट्रियम और राइट एट्रियम का प्रेशर ज्यादा होगा। नॉर्मली आपको पता है ना कि वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट क्यों करते हैं? ताकि वो इस वैल्व को क्लोज कर सके। इस वैल्व को क्लोज करने का उनका काम है, और इस वैल्व को उनको क्लोज करना है अगेंस्ट एट्रिया। तो अगर एट्रिया में प्रेशर बढ़ा हुआ होगा तो ज्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा इस वेंट्रिकल को कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए। तो ऐसी कंडीशन जिसमें लेफ्ट एट्रिया और राइट एट्रिया का प्रेशर ऑलरेडी बढ़ा हुआ होता है, उसके अंदर स्ट्रॉन्ग वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शंस होता है प्रोड्यूसिंग लाउड। पहली ऐसी कंडीशन जिसमें इंक्रीज एलए प्रेशर होता है वो होता है माइट्रल स्टेनोसिस। इंक्रीज आरए प्रेशर होता है ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस के अंदर। फिर हम बात करते हैं एवी वेल्व के लिफलेट्स। आपको पता है कि एवी वेल्व जो होती है इनकी लिफलेट जब एक दूसरे से टकराती है तब जाके आपका S1 साउंड प्रोड्यूस होता है। अब अगर ये फेल कर गए टू स्ट्राइक ईच अदर तो बेसिकली क्या आपका S1 जो प्रोड्यूस होगा वो सॉफ्ट ही होगा ना, अगर ये लिफलेट जो है वो स्ट्राइक ही नहीं करी। कब नहीं करती स्ट्राइक? जब हमेशा कोई ना कोई ब्लड फ्लो चालू रहता है इस लिफलेट्स के थ्रू, जैसे कि माइट्रल रिगर्जिटेशन और ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन के थ्रू इन वेंट्रिकल से एट्रियम के अंदर हमेशा कुछ ना कुछ ब्लड जो है वो जाता रहता है। तो जो लिफलेट्स है ये एक दूसरे से फेल कर जाती है टू स्ट्राइक इच अदर इन माइट्रल रिगर्जिटेशन एंड ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन। और एक चीज होती है जिसमें कैल्सिफिकेशन हो जाती है लिफलेट्स की, जिसके कारण जो रिजिड्स होती है वो जो लिफलेट्स हो जाती है वो रिजिड हो जाती है। और रिजिड लिफलेट्स जो होती है वो लेस वाइब्रेशन को पास करती है, लेस वाइब्रेशन को पास करती है, लेस वाइब्रेशन को ट्रांसमिट करती है, मतलब लेस साउंड को ट्रांसमिट करेगी। ऐसी आपकी रिजिड लिफलेट्स लेस साउंड को ट्रांसमिट करेगी। ठीक है, जिसके कारण कैसा आपको साउंड सुनाई देगा? सॉफ्ट S1 सुनाई देगा इन तीनों कंडीशंस के अंदर। फिर हम बात करते हैं ट्रांसमिशन ऑफ साउंड के बारे में। देखो आपको पता है कि आपका S1 यहाँ पर प्रोड्यूस होता है ड्यू टू दी स्ट्राइकिंग ऑफ लीफलेट्स टू ईच अदर। फिर ये S1 हार्ट साउंड जो है ट्रांसमिट करता है थ्रू दी ब्लड ऑफ दी वेंट्रिकल, फिर उसके बाद थ्रू दी वॉल ऑफ दी वेंट्रिकल, फिर उसके बाद थ्रू दी पेरिकार्डियम ऑफ दी वेंट्रिकल, फिर उसके बाद थ्रू दी चेस्ट वॉल। ओके। और फिर वो चेस्ट वॉल के थ्रू ट्रांसमिट होता है आपके चेस्ट पीस पे ऑफ योर स्टेथोस्कोप, और आपको आपके कानों में सुनाई देता है। इतना इतनी चीजों से ट्रांसमिट होना है आपके इस साउंड वेव को ऑफ योर फर्स्ट हार्ट साउंड S1, तब जाके आपको सुनाई आने वाला है। तो मान लीजिए ऐसी कोई कंडीशन हो जिसमें ब्लड जो है वेंट्रिकल्स के अंदर बढ़ जाए, तो क्या आपका ट्रांसमिशन डिक्रीज नहीं हो जाएगा? या फिर मान लीजिए आपकी वॉल जो है वो थिक हो जाए, तो क्या आपका साउंड का ट्रांसमिशन डिक्रीज नहीं हो जाएगा? या फिर मान लीजिए आपका पेरिकार्डियल इफ्यूजन हो जाए, तो फिर क्या आपका जो ट्रांसमिशन ऑफ साउंड है वो डिक्रीज नहीं हो जाएगा? तो इन तीनों कंडीशंस के अंदर पहली कंडीशन जिसमें वेंट्रिकल ब्लड बढ़ जाता है जैसे कि एओर्टिक रिगर्जिटेशन, पल्मोनिक रिगर्जिटेशन। दूसरी कंडीशन जिसमें वॉल आपकी थिक हो जाती है जैसे कि एओर्टिक स्टेनोसिस, पल्मोनिक स्टेनोसिस, लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरटेंशन और राइट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी के अंदर रिस्पेक्टिवली।
या फिर पेरिकार्डियल इफ्यूजन। इन तीनों के अंदर जो ट्रांसमिशन है साउंड का वो कम हो जाएगा, रिजल्टिंग इनटू सॉफ्ट S1। और जब आपका वेंट्रिकल ब्लड फ्लो बेसिकली, जब आपका वेंट्रिकल ब्लड बेसिकली कम हो जाएगा, ओके, वेंट्रिकल के अंदर ब्लड कम हो जाएगा, तो देयर विल बी इंक्रीज ट्रांसमिशन ऑफ द साउंड, रिजल्टिंग इनटू इंक्रीज्ड लाउड साउंड, लाउड S1। ठीक है, फिर हम बात करते हैं हार्ट रेट के बारे में। देखो आपको पता है कि अगर ब्रैडिकार्डिया होगा, मतलब हार्ट कम बार बीट करेगा, तो जो वेंट्रिकुलर ब्लड फिलिंग टाइम है ये इंक्रीज कर जाएगा। जब वेंट्रिकुलर ब्लड फिलिंग टाइम बढ़ जाएगा तो इट विल बी रिस्पॉन्सिबल फॉर सॉफ्ट S1। सिमिलरली अगर टैकीकार्डिया होगा, तो टैकीकार्डिया के अंदर क्या होगा, आपका जो हार्ट रेट जब बढ़ जाता है तो बेसिकली हार्ट को कम टाइम मिलेगा अपने फिलिंग फेज के लिए, तो वेंट्रिकल जो है ये बहुत जल्दी फिल करना होगा इनको, तो वेंट्रिकुलर ब्लड फिलिंग टाइम विल बी डिक्रीज्ड, रिजल्टिंग इनटू व्हाट, रिजल्टिंग इनटू लाउड S1, रिजल्टिंग इनटू लाउड S1। ठीक है, फिर हम बात करते हैं पीआर इंटरवल के बारे में। देखो पीआर इंटरवल के बारे में हम ये कहते हैं कि पीआर इंटरवल बेसिकली रिप्रेजेंट करता है आपके टाइम ड्यूरेशन को जो एवी नोड में स्पेंड होता है। आपका इलेक्ट्रिकल कंडक्शन जो है एसए नोड, एवी नोड, बंडल ऑफ हिस, बंडल ब्रांचेस और परकिंजे फाइबर्स के थ्रू होता है। एवी नोड जो होता है इसमें से सबसे स्लोवेस्ट होता है, एवी नोड इज द स्लोवेस्ट। तो जो टाइम ड्यूरेशन आपको एवी नोड के अंदर लगता है उसको हम पीआर इंटरवल से रिप्रेजेंट करते हैं ईसीजी के अंदर। जब ये एवी नोड से थ्रू आपका इंपल्स पास कर रहा होता है, उसी सेम टाइम पे मैकेनिकल इवेंट जो हार्ट के अंदर चलता होता है वो होता है फिलिंग ऑफ द वेंट्रिकल्स फ्रॉम द एट्रिया। तो अगर आपका पीआर इंटरवल प्रोलॉन्ग कर जाता है तो ज्यादा वेंट्रिकुलर फिलिंग होगी, रिजल्टिंग इनटू सॉफ्ट S1। और अगर आपका ये पीआर इंटरवल छोटा हो जाता है तो इट वुड बी रिजल्टिंग इनटू लेस वेंट्रिकुलर ब्लड फिलिंग टाइम विच विल बी बेसिकली लाउड S1। ठीक है, ठीक है। अगर हम इस S1 को कंबाइन करके एक हमेशा एक की पॉइंट याद रखें तो सारे वैल्वुलर हार्ट डिसीज कॉज करते हैं सॉफ्ट S1 एक्सेप्ट फॉर द माइट्रल स्टेनोसिस एंड द ट्राइकुस्पिड स्टेनोसिस। फिर हम बात करते हैं S2। सेकेंड हार्ट साउंड इज प्रोड्यूस्ड ड्यू टू द क्लोजर ऑफ सेमिलुनर वेल्व्स एज सुन एज वेंट्रिकुलर रिजेक्शन इज कंप्लीट। जैसे वेंट्रिकुलर रिजेक्शन कंप्लीट होता है ड्यू टू क्लोजर ऑफ द सेमिलुनर वेल्व्स, आपका S2 हार्ट साउंड प्रोड्यूस हो जाता है। अगर आप देखोगे तो नॉर्मली इनके बीच में स्प्लिट प्रेजेंट होता है, क्योंकि A2 पहले आ जाता है उसके बाद P2 आता है। पहले एओर्टिक वेल्व क्लोज कर जाती है फिर पल्मोनिक वेल्व क्लोज करती है। एओर्टिक वेल्व पहले इसलिए क्लोज कर जाती है क्योंकि लेफ्ट वेंट्रिकल का इजेक्शन टाइम जो होता है वो कम होता है एज कंपेयर टू द राइट वेंट्रिकल का इजेक्शन टाइम जो कि ज्यादा होता है। ठीक है, ठीक है। और नॉर्मल जो S2 का स्प्लिट होता है ये 30 टू 60 मिली सेकंड ही होता है। वेस्ट साइड आपके A2 को सुनने के लिए होती है एओर्टिक एरिया, राइट साइड में सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस। P2 के सुनने के लिए होती है पल्मोनरी एरिया, लेफ्ट साइड की सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस। और पूरे S2 को सुनने के लिए पल्मोनरी एरिया इज द बेस्ट एरिया, लेफ्ट साइड की सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस। फिर हम बात करते हैं कि ये जो स्प्लिट है ये इंक्रीज और डिक्रीज करता है अकॉर्डिंग टू द रेस्पिरेशन। इंस्पिरेशन के दौरान जो आपका स्प्लिट होता है ये इंक्रीज कर जाता है, एक्सपिरेशन के दौरान ये जो स्प्लिट है वो डिक्रीज कर जाता है या फिर एक्सपायर कर जाता है, मतलब कोई स्प्लिट ही नहीं रहता ड्यूरिंग एक्सपिरेशन, ऐसा भी हो सकता है। तो ये क्यों होता है वो समझाते हैं। ड्यूरिंग इंस्पिरेशन आपका राइट, यहाँ पर समझा ड्यूरिंग इंस्पिरेशन जो ब्लड है ये इंक्रीज ब्लड फ्लो आपको देखने को मिलेगा राइट साइड में और डिक्रीज ब्लड फ्लो देखने को मिलेगा आपको लेफ्ट साइड में। जब इंक्रीज ब्लड फ्लो रहेगा राइट साइड में तो जो आपका राइट वेंट्रिकल्स है उनका इजेक्शन टाइम बढ़ जाएगा, तो वही लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर कम ब्लड पहुंचा है तो लेफ्ट वेंट्रिकल का इजेक्शन टाइम घट जाएगा। तो A2 पहले सुनाई देगा, P2 बाद में सुनाई देगा, तो स्प्लिट बेसिकली इंक्रीज कर जाएगा इंस्पिरेशन के अंदर। फिर हम बात करते हैं एक्सपिरेशन के बारे में, जिसमें ब्लड फ्लो डिक्रीज कर जाता है राइट साइड में और इंक्रीज कर जाता है लेफ्ट साइड में। जब ज्यादा ब्लड फ्लो लेफ्ट साइड में होगा तो लेफ्ट वेंट्रिकल का इजेक्शन टाइम बढ़ जाएगा और कम ब्लड फ्लो होगा राइट साइड में तो राइट साइड का इजेक्शन टाइम जो है आपका घट जाएगा, रिजल्टिंग इनटू डिक्रीज इन द स्प्लिट, क्योंकि A2 आपका बाद में सुनाई देगा और P2 आपका अर्ली हो जाएगा। तो ड्यूरिंग एक्सपिरेशन स्प्लिट डिक्रीज करता है, ड्यूरिंग इंस्पिरेशन स्प्लिट इंक्रीज करता है। फिर हम बात करते हैं कि क्या आपकी स्प्लिट एबनॉर्मलिटीज होती है S2 हार्ट साउंड के अंदर। अगर हम बात करते हैं स्प्लिट एबनॉर्मलिटीज इन S2 हार्ट साउंड तो पहला होता है वाइड एंड वेरिएबल S2। वाइड एंड वेरिएबल S2, वाइड S2 हम तब कहेंगे जब ड्यूरेशन बिटवीन A2 एंड P2 इज मोर देन 60 मिलीसेकंड। ठीक है, अब वेरिएबल S2 इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये चेंज करता है विद द रेस्पिरेटरी फेज। ये भी चेंज करेंगे, जैसे नॉर्मली आपका चेंज होता था रेस्पिरेटरी फेज के साथ स्प्लिट बढ़ता और घटता था, ये भी रेस्पिरेटरी फेज के साथ चेंज करेंगे, इसलिए वाइड एंड वेरिएबल S2 कहा गया।
तो वाइड एंड वेरिएबल S2 के प्रोडक्शन के लिए अगर आपका ये A2 और P2 नॉर्मल है, अगर इसको वाइड करना है, एक तो अर्ली A2 करना पड़ेगा या फिर लेट P2 करना पड़ेगा, अर्ली A2 या फिर लेट P2। तो अर्ली A2 के लिए अगर आप देखोगे तो A2 की जब भी हम बात करेंगे ना तो लेफ्ट साइड ऑफ चेंबर की बात करेंगे। अर्ली A2 के अंदर हम क्या दो चीजें बात कर सकते हैं कि एक तो लेफ्ट वेंट्रिकल्स से इजेक्शन टाइम जो है वो कम होना चाहिए, तब जाके आपका अर्ली A2 देखने को मिलेगा, जब इजेक्शन टाइम आपका कम होगा। इजेक्शन टाइम कब कम होगा? जब सिर्फ एक रास्ता नहीं होगा ब्लड जाने के लिए, अनेक रास्ते होंगे। अनेक रास्ते कब होता है? जब आपका माइट्रल रिगर्जिटेशन हो या फिर वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट हो, तब इसमें जो है आपका वेंट्रिकल जो है इधर भी ब्लड पहुंचा सकता है, माइट्रल रिगर्जिटेशन के अंदर ऊपर पहुंचा सकता है, और नॉर्मली तो एओर्टा के अंदर जाता ही है। तो वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट और माइट्रल रिगर्जिटेशन के अंदर लेफ्ट वेंट्रिकल का इजेक्शन टाइम कम हो जाता है बेसिकली, जिसके कारण अर्ली A2 आ जाता है। फिर हम बात करते हैं कि लेफ्ट वेंट्रिकल का अर्ली डिपोलराइजेशन होता है WPW सिंड्रोम के अंदर। वो कैसे? नॉर्मली आपका एस नोड जो है ये एवी नोड को इंपल्स भेजता है और आगे जाके ये जो है परकिंजे फाइबर्स को एट द एंड स्टिमुलेट करके वेंट्रिकल्स को कॉन्ट्रैक्ट करवाते, ये होता है नॉर्मली। लेकिन इसके अंदर ये बहुत स्लोली इंपल्स जो है आपके वेंट्रिकल्स तक पहुंचती है, क्योंकि आपके इसमें रूट में जो है एवी नोड होता है जो कि बहुत स्लोएस्ट होता है। अगर आपके पास एक एसेसरी पाथवे प्रेजेंट है बिटवीन लेफ्ट एट्रियम एंड लेफ्ट वेंट्रिकल, जैसे कि बंडल ऑफ केंट जो कि प्रेजेंट होता है WPW सिंड्रोम के अंदर, तो ये एसेसरी पाथवे बहुत ज्यादा फास्ट होता है। बहुत ज्यादा फास्ट होने के कारण ये बहुत ज्यादा फास्टली इंपल्स को ट्रैवल करवा देगा लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में, ठीक है, जिसके कारण लेफ्ट वेंट्रिकल का अर्ली डिपोलराइजेशन हो जाएगा इन WPW सिंड्रोम, रिजल्टिंग इनटू अर्ली P2। फिर हम बात करते हैं लेट P2 के बारे में। लेट P2 तब होगा जब आपका राइट वेंट्रिकल का इजेक्शन टाइम जो है ये बढ़ जाएगा और राइट वेंट्रिकल जो है ये लेट डिपोलराइज करेंगे। हमेशा ये याद रखें कि लेट लेट डिपोलराइजेशन के लिए आपका बंडल ब्रांच ब्लॉक रिस्पॉन्सिबल होता है। तो अगर राइट वेंट्रिकुलर का लेट डिपोलराइज कर रहा है तो राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक होगा। अगर लेफ्ट वेंट्रिकल लेट डिपोलराइज कर रहा है तो फिर आपका वो लेफ्ट बंडल ब्रांच होगा। यहाँ पर आपका राइट वेंट्रिकल लेट डिपोलराइज कर रहा है, इसलिए राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक हो गया। अब राइट वेंट्रिकल का इजेक्शन टाइम कब आपका बढ़ सकता है? राइट वेंट्रिकल का इजेक्शन टाइम आपका राइट वेंट्रिकुलर फेलियर, जिसमें आपके कार्डियोमायोसाइट्स राइट वेंट्रिकल के चले जाते हैं, जिसके कारण आपका बहुत टाइम लगता है ब्लड को इजेक्ट करने के लिए इनटू द पल्मोनरी आर्टरी, या फिर पल्मोनिक स्टेनोसिस के अंदर, या फिर पल्मोनरी हाइपरटेंशन के अंदर। इन तीनों के अंदर आपको जो है राइट वेंट्रिकल का इजेक्शन टाइम जो है आपका बढ़ जाएगा, रिजल्टिंग इनटू लेट P2, रिजल्टिंग इनटू लेट P2। ठीक है, ठीक है। फिर हम बात करते हैं आपके रिवर्स या फिर पैराडॉक्सिकल स्प्लिट के बारे में। तो पैराडॉक्सिकल और रिवर्स स्प्लिट के अंदर क्या होता है? नॉर्मली आपका A2 ये है, P2 ये है, लेकिन रिवर्स और पैराडॉक्सिकल स्प्लिट के अंदर A2 आपका P2 के बाद आने शुरू हो जाता है। A2 जो है P2 के बाद आना शुरू हो जाता है इन रिवर्स एंड पैराडॉक्सिकल स्प्लिट। ये होगा क्यों? मेनली ड्यू टू लेट A2। A2 जो है बहुत ही ज्यादा लेट हो रहा है, इतना ज्यादा लेट कि वो P2 के बाद सुनाई दे रहा है, इतना ज्यादा लेट आपका A2 जा रहा है। तो ये इसके दो कंडीशंस हो सकती है, एक तो आपका लेफ्ट वेंट्रिकल का इजेक्शन टाइम जो है वो इंक्रीज कर चुका है, या फिर आपका लेफ्ट वेंट्रिकल का लेट डिपोलराइजेशन हो रहा है। मैंने बताया था लेट डिपोलराइजेशन मतलब बंडल ब्रांच ब्लॉक, लेफ्ट साइड का मतलब लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक। और ऐसी कंडीशन जिसमें लेफ्ट वेंट्रिकल का इजेक्शन टाइम इंक्रीज कर जाता है वो कौन कौन सी है? पहला तो एओर्टिक स्टेनोसिस, अगर यहाँ पर स्टेनोसिस होगा तो बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा इजेक्शन के लिए। या फिर लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर, अगर यहाँ के कार्डियोमायोसाइट्स काम नहीं करेंगे तो बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा ब्लड को इजेक्ट करने के लिए। या फिर सिस्टमिक हाइपरटेंशन, जिसमें एओर्टा के अंदर आपका जो बीपी है वो ज्यादा रहेगा, तो ब्लड कितने भी मेहनत से पुश करना चाहो जल्दी से पुश नहीं होगा, क्योंकि लेफ्ट वेंट्रिकल, क्योंकि आपके एओर्टा के अंदर प्रेशर ऑलरेडी ज्यादा है। तो इन तीन कंडीशन AS, LVF एंड सिस्टमिक हाइपरटेंशन के अंदर आपका लेफ्ट वेंट्रिकल का इजेक्शन टाइम बढ़ा हुआ रहेगा। फिर हम बात करते हैं वाइड एंड फिक्स्ड स्प्लिट के बारे में, जो कि फिक्स स्प्लिट इसलिए कहा गया है क्योंकि ये रेस्पिरेशन के साथ चेंज नहीं करता। ये आपको एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट के अंदर देखने को मिलेगा। एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट के अंदर आपका जो लेफ्ट एट्रियम और राइट एट्रियम है, इनके अंदर बेसिकली कनेक्शन होता है, ठीक है, जिसके कारण लेफ्ट एट्रियम का ब्लड जो है ये आपके राइट वेंट्रिकल तक पहुंच सकता है। जब इसके कारण हो क्या रहा है ना कि राइट वेंट्रिकल के अंदर ज्यादा ब्लड आ रहा है, जब ज्यादा ब्लड आएगा तो राइट वेंट्रिकल का जो इजेक्शन टाइम है ये भी ज्यादा हो जाएगा। जब इजेक्शन टाइम ज्यादा हो जाएगा तो P2 आपका लेट हो जाएगा। और A2 आपका अर्ली क्यों हो जाएगा? A2 आपका अर्ली इसलिए हो रहा है क्योंकि लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर कम ब्लड आ रहा है, तो ये कम ब्लड जल्द निकल भी जाएगा तो इजेक्शन टाइम आपका कम हो जाएगा, रिजल्टिंग इनटू अर्ली A2। तो अर्ली A2 लेट P2 आपको देखने को मिलेगा इन केस ऑफ द वाइड स्प्लिट।
तो वाइड स्प्लिट एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट के अंदर क्यों आ गया वो तो मैंने बता दिया। फिर बाकी फिक्स स्प्लिट क्यों आता है इतना आप याद ना रखे, इसका भी मैकेनिज्म होता है, ना भी याद रखो चलेगा। वाइड एंड फिक्स स्प्लिट आप याद रखें एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट। तो यहाँ पर एक सवाल पूछा गया है कि पेशेंट है S2 स्प्लाइट है वाइडली विच फर्दर इंक्रीजेस ऑन इंस्पिरेशन, मतलब वाइड एंड वेरिएबल S2 है बेसिकली, तो विच ऑल ऑफ द फॉलोइंग कैन बी द कॉजेस एक्सेप्ट। तो बहुत सिंपल सा है, राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक इससे P2 लेट होगा, राइट वेंट्रिकुलर फेलियर इससे भी P2 लेट होगा, पल्मोनरी स्टेनोसिस इससे भी P2 लेट होगा, लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक इससे A2 लेट होगा, और A2 लेट होता है आपके रिवर्स स्प्लिट के अंदर, तो ये आंसर हो जाएगा आपका। फिर हम बात करते हैं, अब आपका एक ही पेज बाकी ये अगले लेक्चर के अंदर।